कैसे हो गाइस? अच्छे हो तो मेरे को लाइक सब्सक्राइब। किस मेरा नाम है सलमान। तो यहाँ पर आप सबको था कि मैंने आप सब सब्सक्राइब कर देना है इस वीडियो में। और मैंने यहाँ पर ये नया चैनल खोला ब्लॉग का, जिससे आप सब कहना चाहते इस वाले ब्लॉग का। जैसा मेरा पास ये ब्लॉग, जैसा मेरे पास एक ही आईडी है जो सलमान रैन, और इसमें मैंने दोस्तों नाम से मैंने खोला है जो साले इससे मैं बनाऊंगा वीडियो। तो मैं नई का आईडी खोलूँगा ना तो मैं खोलूँगा तो इसको मैंने बंद कर दूँगा तो, और तब नहीं का तो मेरा अपना नाम से खोलूँगा। और एक बात और भी कह देता हूँ, आज के वीडियो में देखते हैं ब्लॉग में। और आज चलते हैं ऊपर में, कैसा लग रहा है दिन। ओ भाई कैसा हमारा सबके यहाँ गाँव में तो रोदा हर किस रहता है, हर दिस जार में भी देख ही सकते हो, जार भी में रहता है हमारा पास। तो गाय जी आप सबको था है कि हम सब को जार भी में रहता है रोदा। और यहाँ पर सुबह को हो रहा है, देखते हैं यहाँ पर एडिटिंग क्यों। और यहाँ पर कैसे लगे वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर देना, और अच्छी लगे तो कमेंट में ज़रूर सबको सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय।